डॉक्टर साहब, डॉक्टर साहब। क्या हो गया मैडम? क्या परेशानी है बताइए। डॉक्टर साहब, खांसी रुक रही नहीं रही। क्या? खांसी रुक नहीं रही। खांसी रुक नहीं रही? हाँ, ज्यादा बोलती हैं? थोड़ा सा डॉक्टर साहब। अच्छा, थोड़ा सा ज्यादा बोलती हैं। हाँ। इसका मतलब खांसी भी आपकी बात काट रही है। दवा दो डॉक्टर साहब। दवा दूं? हाँ। अच्छा अच्छा, चुप रहने की। कितने दिन चुप रहना पड़ेगा? जब तक खांसी डर जाए। जब तक खांसी डर जाए? हाँ। अच्छा, खांसी डर जाए, चलिए ठीक है डॉक्टर साहब, पहले इलाज करिए, दवा बाद में दीजिएगा। अच्छा, ट्रीटमेंट करूँ? हाँ। ठीक है, चलिए करवा लीजिए। ट्रीटमेंट तो पहले करिए। ठीक है, कुर्सी को लेटिए आराम से, चेक करवा लीजिए। खांसी रुकी नहीं रही है? नहीं डॉक्टर साहब। अच्छा, अंदर बाहर सांस करिए। अच्छा, खांसी रुक नहीं रही है। ठीक है, एक इंजेक्शन लगवा लीजिए। इंजेक्शन? एक इंजेक्शन लगवा लीजिए ठीक है और डॉक्टर साहब। दवा ले लीजिए। कहाँ जाना पड़ेगा डॉक्टर साहब? घूम जाइए, इंजेक्शन लग जाए। चलिए। और कोई समस्या नहीं ना है? नहीं डॉक्टर साहब, और कोई समस्या नहीं है, खांसी का समस्या है। ठीक है, दवा दे दीजिए। दवा लीजिए, दवा खाइए, गर्म पानी से खाइए। अच्छा। खांसी को भगाइए। ठीक है डॉक्टर साहब। चलिए ठीक है। चलते हैं हम। ठीक है, चलिए। अगर खांसी नहीं गई तो आप फिर आके चेक करवा लीजिएगा। ठीक है डॉक्टर साहब।